बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों, क्या आप भी अपनी बाइक के इंजन की आवाज़ ठीक करवा के थक चुके हैं, पैसा बर्बाद कर रहे हैं, आपके मैकेनिक को समझ नहीं आ रही कि आपकी बाइक के इंजन से आवाज़ किस चीज़ की आ रही है। कभी मैकेनिक कुछ चीज़ तब्दील कर देता है, कभी मैकेनिक कौन सा पुर्जा तब्दील कर देता है, लेकिन आवाज़ ठीक नहीं हो रही। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन से ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जिनको अगर ना तब्दील किया जाए, ना देखा जाए तो आपकी बाइक के इंजन की आवाज़ ठीक नहीं होती। अगर आपके बाइक के इंजन की आवाज़ कुछ टाइम के लिए ठीक हो भी जाए तो फिर दोबारा से उस तरह की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। जैसा कि अभी आपने सुनी कि इस बाइक के टाइमिंग चैन की काफ़ी ज़्यादा आवाज़ थी। कस्टमर का ये कहना है कि टाइमिंग चैन तब्दील करवाने के बावजूद इंजन मुकम्मल तौर पे ख़ामोश नहीं होता। टाइमिंग चैन की ऐसे फ़ील होता है कि आवाज़ अभी भी हल्की हल्की आ रही है। तो हमने इसकी मुकम्मल साइड खोल देनी है, टाइमिंग चैन जहाँ पे फिट होती है। उसके बाद हमने इसका फॉल्ट ट्रेस करना है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ पुर्जे ऐसे होते हैं जिनको रिप्लेस कर भी दें तो फिर भी वो प्रॉपर एडजस्ट नहीं होते, जिसकी वजह से इंजन की हल्की हल्की आवाज़ आती है। जैसे ही आप बाइक कुछ टाइम के लिए चलाते हैं तो आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा आनी शुरू हो जाती है। तो टाइमिंग चैन हमने इसकी मुकम्मल तौर पे खोल ली है। टाइमिंग चैन इसकी काफ़ी ज़्यादा लूज़ थी। इसकी छोटी गोट भी हमने बाहर निकाल लेनी है, मुकम्मल टाइमिंग चैन भी खोल लेनी है, फ्रंट साइड से भी टाइमिंग चैन खोल लेनी है। जब भी आप बाइक को खोलें, डिसअसेंबल करें तो साथ साथ में आपने पुर्जों को भी चेक करते रहना है कि जब आप टाइमिंग चैन वगैरह खोल रहे हैं तो टाइमिंग चैन के कौन कौन से ऐसे वो पार्ट्स हैं जो वाकई में डैमेज हैं, जिनकी वजह से आवाज़ें आ रही हैं और वो आपको रिप्लेस करने ही पड़ेंगे। टाइमिंग चैन खोलने से पहले हमने टाइमिंग चैन को चेक किया, टाइमिंग चैन लूज़ थी। उसके बाद फिर हमने मुकम्मल टाइमिंग चैन खोल दी। तो अभी आप देख सकते हैं ये बड़ी गोट भी हमने बाहर निकाल लिया। इसके अंदर जो बुश है वो लोहे का है। ये आगे चल के आपको बताते हैं कि लोहे का बुश अगर जो गोट के अंदर हो तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है और क्या लोहे के अलावा कोई और बुश भी आता है गोट के अंदर। जब कभी भी आप कोई भी इंजन का पार्ट्स डिसअसेंबल करें, न्यू पार्ट्स फिट करने से पहले आपने उस जगह को अच्छी तरह वॉश कर लेना है जिस जगह पे आपने न्यू पार्ट्स फिट करना है, ताकि कोई भी कचरा वगैरह हो, कोई भी कार्बन वगैरह हो, वो बिल्कुल वॉश हो जाए। तो अभी हम आपको बता दें कि सबसे पहले हम इसकी गोट्स के बारे में आपको बता दें। क्रॉन लिफान की ये गोट्स है। इसके अंदर जो रबड़ का बुश है और जो पहले इसके अंदर गोट फिट थी उसके अंदर लोहे का बुश था। जो लोहे का बुश होता है, जब आप बाइक चला रहे होते हैं, इस गोट का काम होता है इसने बहुत स्पीड से घूमना होता है। लोहे की बुश वाली जो गोट होती है ये अक्सर आवाज़ कर जाती है। इसकी वजह से आपको जल्दी जल्दी टाइमिंग चैन रिप्लेस करवानी पड़ती है। तो अभी जो बाइक्स आ रही हैं उनके अंदर जो बुश होता है वो ख़त्म कर दिया है, टोटली रबड़ होती है, बुश है ही नहीं। क्योंकि बुश वाली गोट की बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स थी। जब कभी भी आप अपनी बाइक की टाइमिंग चैन रिप्लेस करवाएं तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जो भी आप गोट फिट करें उसके अंदर बुश ना हो, बल्कि टोटली रबड़ की हो। अभी आप देख सकते हैं लोहे की बुश वाली गोट के साथ मैग्नेट स्टिक से जब भी हम टच कर रहे हैं वो साथ चिपक जाती है और जो रबड़ के बुश वाली है वो नहीं चिपकती। उसके बाद हम टाइमिंग चैन, पुरानी और न्यू टाइमिंग चैन को आपस में कंपेयर करके चेक कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं जो पहले वाली टाइमिंग चैन थी वो लूज़ है। अगर जो टाइमिंग चैन लूज़ हो जाए तो उसको भी आप ज़रूर रिप्लेस कर दें। ये छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं, अगर आप इनको कवर ना करें तो आपकी बाइक्स में कोई ना कोई प्रॉब्लम्स रहती हैं। अगर आप इस तरीके से अमल करेंगे इंशाल्लाह टाइमिंग चैन जल्दी आवाज़ नहीं करेगी। और फिर आपने टाइमिंग चैन को कुछ इस तरीके से फिट कर देना है। होंडा CD70 में 82 लिंक की टाइमिंग चैन आती है, होंडा प्राइडर में 84 लिंक और चाइना बाइक में भी 84 लिंक की ही टाइमिंग चैन आती है। तो रबड़ वाला गोट हम फिट कर रहे हैं। बड़े गोट को फिट करते वक्त आपको टी रॉड की मदद से थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा, फिर जाके वो अपनी जगह पे बैठ जाएगा। फिर आपने उसका बोल्ट लगा देना है, बोल्ट लगाकर अच्छी तरह टाइट कर देना है और आपने गोट को चेक भी कर लेना है क्या वो बिल्कुल फ्री है या नहीं है। फिर आपने छोटी गोट लगा देनी है। छोटी गोट लगाने के बाद आपने टेंशनर रॉड फिट करना है। अगर टेंशनर रॉड की रबड़ डैमेज हो तो आपने उसकी रबड़ भी रिप्लेस कर देनी है। रबड़ रिप्लेस करने के बाद आपने स्प्रिंग भी चेक कर लेना है। अगर जो स्प्रिंग बहुत ज़्यादा हार्ड है तो आप स्प्रिंग नरम ही इस्तेमाल करेंगे। हार्ड स्प्रिंग से टाइमिंग चैन की जो शुकर की आवाज़ है वो बढ़ जाती है।
बेसिकली टेंशन रॉड का जो काम होता है टाइमिंग चेन को ऑटोमेटिकली टाइट कर देता है जैसे जैसे चलकर टाइमिंग चेन लूज होती है। फिर आपने मैग्नेट सील और छल्ले, जब कभी भी आप टाइमिंग चेन रिप्लेस करें तो मैग्नेट सील और छल्ले भी आपने ज़रूर रिप्लेस करने हैं, अदरवाइज़ यहाँ से भी लीकेज का प्रॉब्लम हो सकता है, फिर बाद में आपको खुलवाना पड़ेगा, फिर मैग्नेट सील और छल्ले आपको रिप्लेस करवाने पड़ेंगे। बेहतर है जब भी आप टाइमिंग चेन तब्दील करवाएं तो आप मैग्नेट के सील और छल्ले भी ज़रूर रिप्लेस कर दें। सर्किट प्लेट फिट करने के बाद आपने मैग्नेट फिट करना है, वाशर लगानी है, वाशर लगाने के बाद आपने नट लगा देना है, नट लगाकर आपने अच्छी तरह टाइट कर देना है। मैग्नेट नट टाइट करने के बाद हमने टाइमिंग एडजस्ट करनी है। टाइमिंग एडजस्ट करने से पहले मैग्नेट को आपने टॉप पे लेके आना है। टी का जो मार्क है इंजन केस के मार्क के बराबर होना चाहिए। फिर आपने केम को चेक करना है, केम भी बिल्कुल फ्री पोजीशन में होनी चाहिए। और जो टाइमिंग की स्प्रॉकेट है छोटी, इसके ऊपर भी एक मार्क लगा हुआ है और हेड के ऊपर भी एक मार्क है। इन दोनों मार्क को आपने बराबर रख के टाइमिंग को एडजस्ट करना है। अगर टाइमिंग एडजस्ट करते वक्त मार्क ऊपर नीचे हो जाए तो फिर आप टाइमिंग को प्रॉपर एडजस्ट करें। टी का मार्क भी आपने चेक कर लेना है। अभी आप देख सकते हैं मार्क जो है बिल्कुल थोड़ा सा नीचे है, एक टीथ नीचे है, तो हमने इस प्रॉकेट को फिर दोबारा से केम से अलग करके टाइमिंग को ऊपर से घुमाना है टाइमिंग चैन को, और मार्क बिल्कुल बराबर हो गया। उसके बाद आपने दोनों बोल्ट्स को लगा देना है। बोल्ट टाइट कर कर आपने साइड केस लगा देना है, उसको भी टाइट कर देना है। और अभी हम आपको इंजन का साउंड भी चेक करवाते हैं। यह है इस इंजन का मौजूदा साउंड टाइमिंग चैन और रोलर गोट्स रिप्लेस करने के बाद। अभी हम आपको थोड़ा सा पहले वाला भी साउंड चेक करवा देते हैं, जो पहले साउंड था वो कैसा था। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।